जय श्री राम दोस्तों। आज मेरे पास है ये गाड़ी बोलेरो BS6। इसके अंदर दिक्कत आ रही थी DF एरर 18 किलोमीटर। फिर हमने गाड़ी चलाई, चेक की, फिर हमने स्कैनर लगाया। स्कैनर के अंदर अपर प्रेशर डाउन के कोड बता रहे थे। फिर हमने चेक किया, इसकी पाइप लीक थी और यूरिया की मोटर कम प्रेशर दे रही थी। फिर गाड़ी रनिंग की। गाड़ी रनिंग करने के बाद फिर भी वो समस्या आ रही थी। फिर हमने गाड़ी को ब्रेक डाउन करके इंजेक्टर चेक किया, लेकिन पहले वाला इंजेक्टर स्प्रे नहीं कर रहा था। फिर हमने दूसरा इंजेक्टर लगाया तो वो स्प्रे कर रहा था। उसके बाद हमने गाड़ी वापस स्टार्ट की और फिर वापस फिटिंग की। अभी ये स्प्रे कर रहा है, अच्छी तरह से स्प्रे कर रहा है, रूटीन टेस्ट कर रहा है, पीपी टेस्ट आ रहा है इसके अंदर। फिर गाड़ी रनिंग की। रनिंग करने के बाद चेक लाइट एक प्रॉपर्टी गायब हो गई। पहले इसके इंजेक्टर में प्रॉब्लम थी एक बार तो। फिर जो कोड करंट में आ रहे थे वो अब चल गए हिस्ट्री के अंदर और गाड़ी ओके कंडीशन हो गई। जय श्री राम दोस्तों।